हाय फ्रेंड, दिस इज डॉक्टर विनय मैसी। और जैसे हमारे पेशेंट हैं उनकी रिपोर्ट देखते हैं, पास में लाना। जैसे हम दिख रहा है हमको L5S1 में कंप्रेशन दिख रहा है हमको L5S1 में इंटू। सबसे पहले हम सर्वाइकल को मैनिपुलेट करेंगे। लूज सीटी जंक्शन को मैनिपुलेट करेंगे। लूज लूज डोमिनल को लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। थोड़ा वर्टिब्रा को स्ट्रेच करेंगे। लंबर स्पैन को हल्का सा डिकम्प्रेस करेंगे। लूज नीचे रखिए। लूज L5S1 को मैनिपुलेट करेंगे। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। लूज इस साइड में जाइए ना। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। ऊपर से पकड़ लीजिए। टेलीफोन को एडजस्ट। लूज टाइट पकड़िएगा ना, पास में आ जाओ थोड़ा। लूज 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 रखिए। नी को थोड़ा एक्सटेंशन करेंगे। लूज ऊपर से पकड़ लीजिए टाइट। लूज लूज रखिए बॉडी। मैनिपुलेशन ऑफ टिबिया एंड फिबुला। लूज लूज अब खड़े जाइए ना। शोल्डर को मैनिपुलेट करेंगे।
लूज। वर्टिब्रा को डिकम्प्रेस करेंगे, थोड़ा सा आगे चलेंगे, हल्का सा ऊंचा कर लीजिए। लेग्स को नहीं छोड़ दीजिएगा, लूज। बस। हाय फ्रेंड्स, दिस इज डॉक्टर विनय मैसी और ये हमारे पेशेंट हैं। इनको बैक पेन था, स्लिप डिस्क का इंटरवर्ट। तो सर कितने टाइम से प्रॉब्लम थी आपके? ये तकरीबन 4 साल तो हो गए, लेकिन साल 1.5 साल से बहुत ज़्यादा हो रहा है। अच्छा अच्छा। और कहाँ कहाँ दिखाया आपने? मैंने शहर में कोई सा भी डॉक्टर नहीं छोड़ा। अच्छा अच्छा। तो आपको कोई फ़र्क पड़ा था? नहीं, दवाइयाँ लेता था जब तक तो आराम मिलता था। अच्छा। और किसी ने बोला ऑपरेशन भी करवाना पड़ेगा। जी जी जी। तो ऑपरेशन से डर लगता था, ये नहीं कोई नीचे का तंग रह जाए। जी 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 जी। तो मैंने मना कर दिया। जी और मैंने कई वेद ये जिसे दिखाया, और गांव में भी बताया किसी ने, जी उमानिया कई जगह दिखाया मैंने, जी जी। लेकिन मेरे को बिल्कुल भी रिलीफ नहीं मिला। अच्छा अच्छा। तो मैं केवल दवाइयों से ही चल रहा था। जी जी साल 6 महीने से दवाइयों से ही चल रहा था। जी तो किसी ने, मिलने वाले ने आपका एड्रेस दिया था मेरे को। जी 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 तो मैं तकरीबन 5 दिन से यहाँ आ रहा हूँ। जी। मेरे को लगभग 60 से 70% मेरे को आराम है। चलिए। अभी मैंने दवाइयाँ भी बंद कर दी है जी जी और ठीक लग रहा मेरे को। थकान जो सुबह मैं उठता था, जो थकान सी महसूस होती थी ना, जी। वो नहीं हो रही है अब मेरे को। अच्छा अच्छा और बहुत रिलीफ मिला। अच्छा अच्छा। और मैं तो और किसी को व्यूअर्स से हाँ किन को बोलना चाहेंगे आप, अगर दिखाना चाहे तो? भाई, अगर कोई दिखाना चाहे तो कोई हिचकिचाहट ना करे, किसी के कहने पे नहीं आवे जी। और दिखावे, मतलब आराम मिलेगा आपको। अच्छा। और 5-7 दिन, जितने दिन भी डॉक्टर साहब कहे उतने दिन आप दिखाओ जी जी। और रिलीफ मिलेगा आपको। मेरे यहाँ को बहुत आराम है, मैं काम भी कर रहा हूँ इसके साथ साथ। जी तो भी मेरे को ऐसा नहीं लग रहा है भाई। पहले मेरे कुल्लों में दर्द होने लग गया था, धीरे धीरे जांग तक नीचे उतर गया था। तो ऐसे लगता है जैसे मुआद भरी हुई और कूलते हैं ना जैसे, जी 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 जी। तो वो दर्द मेरा ख़त्म हो गया है, मेरे को आराम है।